Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So in today's video we are going to talk about MSU College, and of course you know this college is a brand in itself. It's in Baroda, and a lot of you guys might have questions about the college, how's the college, placements, reviews and everything. So today we have Nandini here who will be helping us with overall experience of her college and everything about it. So let's get started. Hi Nandini, could you please introduce yourself? Sure. My name is Nandini Purohit and I'm in third year of MS University in Faculty of Arts, and I'm doing my Political Science Honours. Oh, alright, that's amazing. So I just want to understand that what's the admission criteria of MSU, like how does it work? Okay, so first of all, I am a Corona first student, like that Corona era. तो हम लोग के टाइम में ऐसा था कि 60% अबव जितने भी बच्चों ने ट्राई किया उन सबका हो गया. बट इवेंचुअली नॉर्मली ऐसा होता है कि एक मेरिट निकलती है आर्ट्स की, सबके सारे अलग अलग सब्जेक्ट्स की, एंड उसके ऊपर डिपेंड करता है कि इट्स लाइक 75 अबव है तो यू कैन गो फॉर इट. ऑल्सो यू नो आई हर्ड कि इस कॉलेज में मोस्टली बड़ोड़ा वाले जो भी होते हैं, लाइक लोकलाइट्स, उनको ज़्यादा प्रेफरेंस मिलती है. इज दैट ट्रू? इट्स ट्रू. कैन यू प्लीज टेल मी मोर अबाउट योर एक्सपीरियंस ऑफ यू नो कॉलेज लाइफ सो फार, हाउ इज इट गोइंग, एंड वॉट अदर डिपार्टमेंट्स डू MSU हैव, एंड जस्ट ओवरऑल कैंपस लाइफ एट MSU. MSU कैंपस इज ह्यूज. इट्स लिटरली सो ह्यूज. लाइक मेरे को मेरा थर्ड ईयर चल रहा है और मेरा अभी तक मैं पूरा कैंपस नहीं घूम पाई हूँ. इट्स रियली ह्यूज एंड ब्यूटिफुल. सर अभी पॉलिटिकल पार्टीज की वजह से MSU में बहुत इश्यूज होते हैं. जैसा कि आपने कहा कि लोकलाइट्स बहुत ज़्यादा है, तो लोकलाइट्स की वजह से बहुत रायोट्स एंड वो सब तो चलता ही रहता है. बट अगर आपको प्रॉपर लाइफ एंजॉय करना है ना MSU में, तो यू शुड गो फॉर फाइन आर्ट्स. वहाँ पे मतलब वहाँ पे बहुत ध्यान दिया जाता है पर्टिकुलर बच्चों पर और बहुत सही है सर. एंड यू नो व्हाट अबाउट द एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज, लाइक यू नो व्हेन आई वाज इन कॉलेज वी यूज्ड टू हैड डिफरेंट सोसाइटीज वेयर इन वी यूज्ड टू पार्टिसिपेट, वी हैड स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट. व्हाट डज इट हैव टू ऑफर व्हेन इट कम्स टू डिफरेंट एक्टिविटीज? In curriculum, you will get according to your department. If let's say I'm political science student, so I get to attend lots of workshops regarding politics. आपको participate करने के लिए बहुत चीज़ें मिलती हैं, बहुत सारी communities होती हैं अलग अलग, बहुत सारे groups होते हैं. So it's depend on you कि आप कितना, आप में कितना potential attend करने का. It's like no one is gonna force you in that. If you are interested, then only you can try. And in games they have a good department, literally a good department. They will support you till end, especially in cricket. MSU guys are diehard fan of cricket and they will support you if you are good in that. Amazing, yeah. I think every college should have, you know, different departments for all the activities, for the sports, for the drama, music and everything. So I think it's great. And what about the placements of the college, like you know, so as of now you're in third year, right? So did you get any internship opportunities or any placement? Do they have any placement cell wherein students can sit for the placements? So first of all, there is no placement in arts faculty. BCA, BBA, you will surely get a good placement if you are able to impress the company. एक्चुअली पूरा डिपेंड करता है, जब कंपनी आ रही है और आप लोगों का इंटरव्यू हो रहा है उस पर ही पूरा डिपेंड करता है. इट्स लाइक दे हैव गुड प्लेसमेंट्स. एंड हाउ इज द सिटी बड़ोड़ा फॉर यू एज ऑफ नाउ? बिकॉज यू नो सो इफ अ स्टूडेंट फ्रॉम राजस्थान और लेट्स से महाराष्ट्र वॉन्ट्स टू जॉइन MSU, ऑफकोर्स ही और शी विल सी कि सिटी कैसा है यार, मतलब सिटी का एक्सपोजर कैसा है एंड क्राउड कैसा है कॉलेज का. तो वॉट अबाउट दैट? फर्स्ट ऑफ ऑल इट्स लाइक आई एम अ राजस्थानी. इट वॉज लाइक वडोदरा इज अ फन लविंग सिटी, नो डाउट. लेस क्राउड इफ यू कंपेयर इट टू सूरत और अहमदाबाद.
it's good, it's light, it's quiet. But when it's come to real fun, that was not इतना नहीं है. मतलब जितना लाइक्स लाइक तुम एक्सपेक्ट कर रहे हो नाइट लाइफ अच्छी होगी तो यू विल नॉट गोना गेट इट. इफ यू आर टॉकिंग अबाउट कॉलेज देन 50 इट्स लाइक 70% यू विल गोना गेट लोकल क्राउड देयर. इट्स लोकलाइट्स एवरीवेयर सो यू हैव टू एडजस्ट बिटवीन गुजरातीज एंड दे आर स्वीट पीपल लाइक दे विल हेल्प यू. तो मतलब कॉलेज इज नॉट दैट डाइवर्सिफाइड. मतलब ठीक है गुजराती ज्यादा है और बाकी कुछ स्टूडेंट्स जो वार्स आते हैं वैसा ही ना. इट्स लाइक बहुत ज्यादा लोग आते हैं सऊदी से आते हैं वेस्ट से आते हैं बट गुजराती ऑब्वियसली उन लोग का प्रेफरेंस भी गुजराती हैं. कॉमर्स में आप देखोगे तो 80% लाइक 75-80% लोग वडोदरा के ही हैं और इवन गुजरात डिस्ट्रिक्ट के ही सॉरी गुजरात स्टेट के ही हैं. सॉरी ओके बट आई नो मतलब गुजरात में एमएससीयू का काफ़ी नाम है. ऑफ कोर्स बिकॉज आई वाज इन कर्णावती यूनिवर्सिटी इट्स इन अहमदाबाद. तो मेरे को अहमदाबाद में रहने के बाद पता चला कि एमएससीयू इज़ यू नो वन ऑफ द बेस्ट कॉलेज इन गुजरात. फॉर पीपल हु आर यू नो आउटसाइड ऑफ गुजरात माइट नॉट नो अबाउट एमएससीयू बट इट इज़ यू नो वन ऑफ द बेस्ट कॉलेज इन गुजरात. सो या एंड जस्ट वन लास्ट क्वेश्चन सो वॉट वन एडवाइस विल यू गिव टू यू नो स्टूडेंट्स हु वॉन्ट्स टू join or who want to be a part of MSU? If you want to study and it's like resume में आपको एक अच्छी university से pass हुए वो चाहिए then you should go for MSU. But if you are looking for proper studies then not. But because of some political parties and all that stuff the classes, the teachers, the faculties are not able to give you the lectures on time and everything. It's like you will gonna face a lot of issues. If you really wanna study, then you should go for somewhere else. I think you know. Thank you for being honest because of course. So you know you have traveled from Rajasthan to Gujarat. So of course you expect good. मतलब college के regarding. है admission लेना भी tough है इसको university में. But it's like studies इतनी proper नहीं है. फैकल्टी इतनी ज़्यादा डेवलप नहीं है इन द सेंस अटेंटिव नहीं है फैकल्टी तो कोई अटेंडेंस और वो सब प्रॉपर होता ही नहीं है. सो यू कैन एडजस्ट If you are facing such, you know, problems, then I think of course कोई भी जाएगा अगर अपनी सिटी छोड़ के कॉलेज में तो उसको भी ये सारी प्रॉब्लम्स आ सकती है. तो आई थिंक यू नो थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस एंड थैंक यू सो मच फॉर बींग ऑनेस्ट कि आपने एकदम ऑनेस्टली बताया. नहीं तो यूजुअली लोग अपने कॉलेज के बारे में अच्छा ही बोलते बट देर आर यू नो सम कॉन्स जो वो लोग नहीं बोल पाते फॉर सम रीज़न. बट एज ऑफ नाउ इस इंटरव्यू से हमको ये इनसाइट्स मिले कि कॉलेज अच्छा है प्लेसमेंट्स अच्छे हैं क्राउड इज ओके एंड ऑफकोर्स कुछ पॉलिटिक्स चलती है कॉलेज में जो हर कॉलेज में चलती है. यू नो अगर आप दूसरी सिटी से ट्रैवल करके उस कॉलेज में जाते हो तो ऑफकोर्स यू एक्सपेक्ट मोर कि यार ये सब तो मेरी ही सिटी में भी था तो मैं क्या नया सीख रहा हूँ क्या नया देख रहा हूँ. तो आई थिंक क्राउड इज वेरी इंपॉर्टेंट. आई थिंक बड़ौदा इज डेवलप्ड बट यू नो इतना भी डेवलप्ड सिटी नहीं है तो आई थिंक यहाँ पे इट्स अ ड्रॉबैक एंड ऑफकोर्स द पॉलिटिक्स जो चलता है कॉलेज में वो. एंड ओवरऑल इट इज़ अ गुड कॉलेज एंड या I think you got some good insights कि आपको क्या करना चाहिए. I hope you guys liked this video and if you liked it do share and subscribe it with your friends.